नमस्कार दोस्तों, आइए आज हम आपको बताते हैं सूखी खांसी के बारे में, यानी सूखी खांसी का घरेलू उपचार। काली मिर्च। खांसी में काली मिर्च और मिश्री मुंह में रखें, इससे गला भी खुल जाता है। काली मिर्च और मिश्री एक समान मात्रा में पीस लें। इसमें इतना घी मिलाएं कि गोली बन जाए। इस गोली को मुंह में रखकर चूसें। इस प्रकार खांसी में लाभ होगा। 10-10 काली मिर्च पीस कर शहद में मिलाकर प्रातः शाम चाटें। रात को काली मिर्च और दूध गर्म करके पिएं। इससे भी खांसी में बहुत लाभ होता है। गाजर। गाजर का रस 310 ग्राम, पालक का रस 125 ग्राम मिलाकर पीने से श्वास नली की सूजन ठीक हो जाती है और खांसी में भी आराम आता है। सूखी खांसी में बादाम मुंह में रखने से गला तर रहता है और खांसी में लाभ होता है। आम। पके हुए आम को गर्म राख में दबाकर भूनकर ठंडा होने पर चूसे। इससे सूखी खांसी तुरंत ठीक हो जाती है। खजूर। खजूर सूखी खांसी में बहुत लाभदायक होता है, इसलिए खजूर अवश्य खाएं। गन्ना। गन्ने का रस पीने से सूखी खांसी में लाभ होता है। छाती की घबराहट भी खत्म हो जाती है, इसलिए सूखी खांसी में गन्ने का रस भी पी सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलें, ताकि हम आपको और भी अच्छी जानकारियाँ देते रहें।